वॉर के दौरान निकलने वाली ऐसी खतरनाक आवाजें जो शायद आपके रातों की नींद उड़ा दे। मजाक से हटके लास्ट वाला कमजोर दिल वाले ना सुने। सबसे पहले वॉर शुरू होने से पहले जो हॉर्न बजाई जाती है उसकी आवाज कुछ ऐसी होती है। नेक्स्ट, ब्लैक हॉक अटैक हेलीकॉप्टर जिसकी आवाज मौत जैसी होती है। लास्ट वाली साउंड सुनने से पहले अगर आप अपने देश की आर्मी की रिस्पेक्ट करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो आर्मी की दिल से रिस्पेक्ट करता है। एनीवेज, लास्ट साउंड है F-16 स्ट्रेफ की। इसकी आवाज डरावनी है या नॉर्मल, नीचे कमेंट्स में बताओ।